तुम दोस्तों सभी को केएस के मोटर्स में अब स्वागत है। दोस्तों तुम ना सबको गुड न्यूज़ लेकिन मेरे को बैड न्यूज़। क्या कर बोले तो सुबह में गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। तो चाबी ऑन कर रहा हूँ, रीबोट भी नहीं हो रहा है, गाड़ी स्टार्ट भी नहीं हो रहा है। तो ब्रेक प्रेस करके आवाज़ ना पुकारा, कुछ भी नहीं, स्टैंड भी उठा के हूँ, स्टार्ट ही नहीं हो रहा। तो टोटल देने से खाली इतना ही काम कर रहा वो, मगर स्टार्ट नहीं हो रहा। रीबोट भी नहीं हो रहा है, ब्रेक पड़ो, रीबोट भी नहीं हो रहा है। लॉक का वायर कोई प्रॉब्लम है करके वायर काटा था ये, लेकिन इसका कोई प्रॉब्लम नहीं है। कंपनी को फ़ोन किया था, मगर अपडेट करना अगर तो सॉफ्टवेयर अपडेट करना होते, वो क्या हो गया समझ में नहीं आ रहा। आज सुबह में ऐसा हुआ है, देखना क्या हुआ करके। उसके से क्यों बोले तो ये लॉक में भी प्रॉब्लम आ सकता है कई बार, इसलिए ओपन किया ये। इसका तो कुछ भी प्रॉब्लम नहीं दिखा रहा है, लेकिन इधर से गाड़ी लेके जाने का बोलो, टोई करना, नहीं तो टोइंग गाड़ी को बुलाना पड़ेगा, कैंटर को बुलाना पड़ेगा। पूरा सही है, हॉर्न भी आ रहा है, इंडिकेटर भी काम कर रहा है। इंडिकेटर का वायर काट के हूँ, मगर इंडिकेटर भी काम कर रहा है। ठीक है दोस्तों, क्या हो रहा करके कंपनी को लेके जाने के बाद मालूम होता। ऐसे सेंटर रोड में खड़ गया तो प्रॉब्लम होता। ये हमारा पेट्रोल का गाड़ी रहा तो कैसा भी रेडी करके लेके आ सकते हैं, लेकिन ये गाड़ी है उधर ही जाना पड़ेगा। पूरा शील्ड वाला लाइट भी, टैलम भी ऑन हो रहा है, मगर यहाँ एक बार ट्राई करता हूँ, इसमें कोई प्रॉब्लम है करके। नहीं हो तो शोरूम पे लेके जाना पड़ेगा। ओके दोस्तों, क्या होता है नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखाता हूँ, ठीक है।